मेरा नाम किरण है। पेट का समस्या रहल और शुगर रहल, खांसी भी आ रही थी। इस समय तो आराम हमके होला, खांसी में बहुत से आराम भयल है, पेट में भी आराम भयल है। शरीर के दर्द में? हाँ, वो भी आराम भयल है। बुखार उखार नहीं ना आ रहा है इस समय? नहीं बुखार। और आप आई थी तो पानी वानी पी पा रही थी? नहीं, इस समय पियत है। पहले की अपेक्षा मतलब आपको सुधार है? हाँ, पहले से और